वेंटिलेटर। वेंटिलेटर क्या है? वेंटिलेटर एक लाइफ सपोर्ट मशीन है। पेशेंट को आर्टिफिशियल ब्रीदिंग देती है। जब पेशेंट खुद से सांस नहीं ले पाता, वेंटिलेटर का यूज क्यों करते हैं? ऑक्सीजन लेवल बढ़ाने के लिए, कार्बन डाइऑक्साइड निकालने के लिए, लंग्स को रेस्ट देने के लिए। यूज होता है जब रेस्पिरेटरी फेलियर, निमोनिया, कोविड-19, हेड इंजरी, कोमा, सर्जरी के बाद। प्रीमेच्योर बेबी एनआईसीयू। वेंटिलेटर किस प्रिंसिपल पर वर्क करता है? पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेशन, पीपीवी। ऑक्सीजन लंग्स के अंदर पुश होती है, CO2 बाहर निकलती है, ब्रीदिंग साइकिल रिपीट होती है। नेचुरल ब्रीदिंग के ऑपोजिट प्रिंसिपल पर काम करता है। डिफरेंट टाइप्स ऑफ वेंटिलेटर मोड्स। कंट्रोल्ड मोड्स। CMV पेशेंट डिपेंडेंट, VCV वॉल्यूम फिक्स, PCV प्रेशर फिक्स। असिस्टेड मोड्स मशीन प्लस पेशेंट दोनों। PSV पेशेंट एफर्ट, सपोर्ट। स्पेशल मोड्स CPAP continuous pressure, BiPAP 2 pressure levels। वेंटिलेटर कैसे ऑपरेट होता है? पेशेंट को ET ट्यूब ट्रेकियोस्टमी से कनेक्ट। डॉक्टर के ऑर्डर के अकॉर्डिंग सेटिंग्स। मशीन ऑटोमेटिक ब्रेथ्स देती है। पेशेंट 24/7 मॉनिटर होता है। वेंटिलेटर पैरामीटर सेटिंग्स एंड उनका इंपॉर्टेंस। टिडल वॉल्यूम VT, एयर की मात्रा लंग्स में। ज्यादा VT is lung injury risk। Respiratory rate RR, breaths per minute, proper ventilation के लिए। FiO2, oxygen percent supply। ज्यादा FiO2 is oxygen toxicity। PEEP, lungs collapse होने से बचाता है, oxygenation करता है। Inspiratory pressure, safe airway pressure maintain। ICU end। NICU में वेंटिलेटर की इंपॉर्टेंस है। ICU क्रिटिकल पेशेंट्स के लिए लाइफ सपोर्ट, रेस्पिरेटरी फेलियर कंट्रोल, कंटिन्यूअस मॉनिटरिंग जरूरी। NICU प्रीमेच्योर बेबी के लंग सपोर्ट, सर्वाइवल चांसेस बढ़ा जाते हैं। कंट्रोल्ड ऑक्सीजन सप्लाई। कंक्लूजन, वेंटिलेटर ICU और NICU का मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइफ सेविंग डिवाइस है। सही सेटिंग्स प्लस ट्रेन स्टाफ इक्वल्स पेशेंट सेफ्टी।